अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लवर्स बजीज़ के कुछ चिक्स हैं मेरे पास में जो अभी मैं सेल आउट करना चाह रहा हूँ। तो माशाल्लाह ये काफ़ी हेल्दी एक्टिव चीज़ है। अभी जो है इसमें कुछ लगभग 20-22 दिन के बच्चे हैं और अगर थोड़ा दाना रखेंगे तो दाना भी खा सकते बच्चे और जो फीड भी करवा सकते हैं आप इसको। जो हैंड टेम करना चाह रहे हैं उनके लिए अच्छी चीज़ रहेंगी इंशाल्लाह और बिल्कुल वाजिबी रेट में देने का मैंने इरादा किया है। क़रीबन इसमें 11 पीसेस है, ठीक है। टोटल 11 पीस है। अच्छे कलरफुल बर्ड है और हेल्थ वगैरह तो आपको दिख रही बर्ड की सामने आपके, ठीक है। तो 11 पीस जो है 1000 के दे दूंगा मैं। जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह मुझसे कांटेक्ट करके ले लीजिएगा। सिंगल पीस 100 रुपीज़ के हिसाब से मिल रहा है आपको और बहुत वाजिबी रेट में मैं दे देना चाह रहा हूँ। कुछ भी नहीं, हैंड फीड में करवा के इसको सेल भी किया तो अच्छे खासे पैसे मिलते हैं। नॉर्मल रेट में भी मैं अच्छे खासे रेट में देता हूँ, पर अभी थोड़ा हटाने की वजह कुछ अर्जेंट है, वो हिसाब से जो है मैं सेल आउट करना चाह रहा हूँ। तो इंशाल्लाह मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन से लेके कांटेक्ट करिएगा। अस्सलाम वालेकुम।